आपके पास वन प्लस नॉट 5 है या कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप शटर साउंड कैसे ऑफ़ कर सकते हैं अपने फ़ोन में या ऑन कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप कैमरा ओपन करेंगे, फ़ोटो क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं फ़ोटो क्लिक करने पे एक साउंड आ रहा है। इसको शटर साउंड बोलते हैं। तो इसको ऑफ़ करने के लिए आप यहाँ पे 3 लाइन पे जाएँगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, शटर साउंड का जो ऑप्शन है इसको बंद कर देंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे आप फ़ोटो क्लिक करेंगे, तो देख सकते हैं साउंड नहीं आ रहा है। फ़ोटो एकदम साइलेंट तरीके से क्लिक हो रही है। बाकी यहाँ पे आप इसे ऑन कर देते हैं और बैक कर लेते हैं तो यहाँ पे साउंड आने लग जाता है। वैसे तो मेरी मानो तो यहाँ पे फ़ोन को साइलेंट करके ही रखना चाहिए, वरना भाई सामने वाले को पता चल जाता है कि हाँ फ़ोटो क्लिक हो रही है। और दूसरी बात कि जब आप सेल्फ़ी वगैरह लेते हैं टाइमर के साथ, यहाँ पे टाइमर वगैरह आप यूज़ कर रहे हैं 3 सेकंड का या 5 सेकंड का, तो आपको यहाँ पे साउंड ऑन करने की ज़रूरत पड़ती है, ताकि आपको टाइमर सुनाई दे। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।